आज हम डिस्कस करेंगे अपने टॉपिक में हिकैप। हिकैप में जानते हैं आप इसकी होता है हिकैप ए रिफ्लेक्टिव एक्शन ऑफ द ह्यूमन बॉडी। दे आर कॉमनली सीन इन द सोसाइटी एंड मेनी populations area. They are mainly caused by or abdominal of diaphragm. They are not proper contractions to cause hiccup. इसके मैनी जैसे कॉजेज जो होते हैं इसके देखे जाते हैं, जैसे एक्सेस अमाउंट ऑफ डाइट एंड ट्यूमर्स एंड इन्फेक्शंस एंड कॉन्स्टिपेशन एंड नॉट प्रॉपर ईट द फूड एंड हाई एक्सेस अमाउंट ऑफ फूड हो गया। उसके बाद मैनी काजेस हो सकते हैं। इसके जो होम रेमेडी ट्रीटमेंट्स होता है उसका फर्स्ट ट्रीटमेंट हम बता रहे हैं आपको। फर्स्ट ट्रीटमेंट होता है कि आप आइस के पीस लीजिए। आइस का जो पीस होता है उसको अपने माउथ में रख कर आप उसको च्यूइंग कीजिए। आप च्यूइंग करेंगे जिसकी वजह से हमारा माइंड जो होगा डिस्टर्ब होगा। उसकी वजह से ये जो रिफ्लेक्टिव एक्शन दे रहा है यह होना बंद हो जाएगा। और सेकंड ऑप्शन होता है कि आप 1 ग्लास ठंडा वाटर ले सकते हैं, उसको पी लीजिए, उससे भी आराम हो जाता है। जिससे माइंड डिस्टर्ब होगा, आपको सिर्फ यही करना है कि माइंड को डिस्टर्ब कराना, जिसकी वजह हिकैप जो रिफ्लेक्टिव एक्शन है वह रुक जाएगा। इसका एलोपैथिक ट्रीटमेंट होता है 2-3 DS करके इंजेक्शन टॉपलेट भी आता है, उसको यूज़ कर सकते हैं, इससे भी आराम हो जाता है आपको। और बस इतना है इसके बारे में। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल्स and press the bell icon. Thank you.